अच्छा जी, ये देखें, ये गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही। ठीक है, ये प्रॉब्लम है गाड़ी में। गाड़ी में सब कुछ चेक करने के बाद ये फॉल्ट हमें मिला कंप्यूटर में। कंप्यूटर इसका काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है। अगर आपके पास भी इस तरह का मसला आता है तो इस तरीके से आपने चेक करना है। ये रेटिंग बिल्कुल रॉन्ग है। तो देखते हैं क्या मसला है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हो आप सब। मैं अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं अब्दुल्ला ऑटो इलेक्ट्रिशियन यूट्यूब चैनल। ये जो गाड़ी है टोयोटा करोला है, 2010 मॉडल है। कस्टमर की कंप्लेन है, गाड़ी रोड पे चलते हुए अचानक से बंद हुई है। उसके बाद उसने स्टार्ट किया, गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। तो रिकवरी पे लेके आए हैं। उससे पहले स्विच ऑन करना है और देखना है मीटर में सारी लाइटें आ रही हैं। उसके बाद आपने देखना है जी स्विच ऑन पे आपकी सिक्योरिटी की लाइट तो नहीं ऑन। ठीक है, सिक्योरिटी की लाइट स्विच ऑन करने पे अगर आपकी ऑन होगी तो फिर भी आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। इसका मतलब होगा आपकी गाड़ी सिक्योरिटी में चली गई है। ठीक है, तो चेक इंजन की लाइट, सिक्योरिटी की लाइट, और आपने देखना आपकी गाड़ी करंग करती है कि सही के नहीं। ये गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही। ठीक है, ये प्रॉब्लम है गाड़ी में। तो अब मैं आपको इसका DT से चेक करवाता हूँ। 16 पिन DLC, और आपको इसकी वजह भी बताऊंगा कि ये ज़्यादा गाड़ियों में कॉमन फॉल्ट है, गाड़ी स्टार्ट नहीं होती और कोयलों का कोड आता है। क्यों आता है वो मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा। ठीक, सिस्टम सिलेक्शन, ऑल सिस्टम, इंजन एंड ECT ओके, कम्युनिकेशन प्लीज़ वेट, रीड फॉल्ट कोड। ये देखें जी, इग्निशन कोयल B, इग्निशन कोयल C, इग्निशन कोयल B, ये कोड आ रहा है P0352, P0353। ठीक है, और करंट में भी आ रहा है, हिस्ट्री में भी आ रहा है, पेंडिंग में भी आ रहा है। ये चीज़ आप अपने ज़हन में रखें। अगर इस तरह का कोड आएगा तो आपके कंप्यूटर में मसला आएगा। ठीक है, अगर आपका करंट में आ रहा है या सिर्फ हिस्ट्री में आ रहा है या सिर्फ पेंडिंग में आ रहा है तो फिर आपकी वायरिंग में भी मसला हो सकता है, प्लग में भी मसला हो सकता है, या फिर आपकी कोयल में भी मसला हो सकता है। ठीक है, ये जो सिम्टम्स आपको नज़र आ रहा है, ये यहाँ पे 6 कोड शो कर रहा है, करंट में भी, हिस्ट्री में भी और पेंडिंग में भी। कोड सिर्फ 2 हैं, B और C कोयल का। तो इससे ये जाहिर होता है कि हमारे कंप्यूटर में कोई गड़बड़ है, जिसकी वजह से ये हमारे कोड शो कर रहा है यहाँ पे। ये देखें, गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही। पहले स्टार्ट हो के बंद हो रही थी, अभी बिल्कुल स्टार्ट नहीं हो रही। ठीक है, ये देखें। अब मैं आपको बाहर लेके चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ। गाड़ी की बाहर वाली साइड पे आके सबसे पहले इसकी बैटरी वाली जो केबल है उसको मैं निकाल लेता हूँ। निकाल इसलिए रहा हूँ, इसका जो कंप्यूटर ऑलरेडी पहले ओपन किया हुआ है, इसके कंप्यूटर के अंदर ही मसला है। वीडियो दोबारा शूट कर रहा हूँ ताकि आपको मैं वीडियो बना के दिखा सकूँ कि गाड़ी के अंदर इस तरह का मसला क्यों आता है। ये सारी चीज़ें मैं आपको आगे चल के दिखाऊँगा। ये देखें, ग्रिप श्रिप सारे इसके ओपन है, मैंने चेक भी किए हैं। कोई वायर शार्ट तो नहीं है, बॉडी के साथ तो नहीं लग रही है, कोई पिन टूटी हुई तो नहीं है, ये सारी चीज़ें ओके हैं। कोयलें भी हमने अपने से लगा के पहले देखी हैं और अब इसकी अपनी कोयलें हम ले आए हैं दोबारा, ताकि मैं आपको दिखा सकूं कि गाड़ी के अंदर अगर इस तरह का मसला आता है तो क्यों आता है। सबसे पहले ये देखें जी, कंप्यूटर ओपन कर लिया है। अब कंप्यूटर के अंदर किस जगह मसला आ गया जिसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, इसको सबसे पहले आपने यहाँ पे सेट कर लेना कंटिन्यूटी पे। और इसका जो बोर्ड है, इसके नीचे वाली साइड पे यहाँ पे आपको एक रेजिस्टेंस मिलेगी 391 नंबर की। इस तरह दोनों प्रोग लगा के ये देखें 1927 रीडिंग दिखा रहा है, ये बिल्कुल गलत है। ये रेजिस्टेंस शॉर्ट हो गई है जिसकी वजह से ये गलत रीडिंग दिखा रहा है और गाड़ी को स्टार्ट नहीं होने दे रहा। ये देखें, मैं आपको क्लोज करके दिखाता हूँ, आपको नंबर कोशिश करता हूँ नज़र आ जाए। ये देखें 391 नंबर लिखा हुआ है। तो इसकी जो वैल्यू है इसकी इतनी दिखानी चाहिए। अब अंदर ले आए हूँ, ये देखें, दोबारा आपको दिखा देता हूँ। ये 1926 दिखा रहा है, ये गलत है। अब इसको हमने करना है जी सबसे पहले तब्दील। ये रेजिस्टेंस इसको निकाल लेते हैं। बड़ा आसान सा तरीका है, आपके पास काविया होना चाहिए। इस तरीके से आपने इसको निकाल के पीछे फेंकना है जी। ठीक है, आपके पास कोई भी बोर्ड पड़ा हुआ है, कोई भी कंप्यूटर पड़ा हुआ है, वहाँ से आप 391 नंबर की रेजिस्टेंस तलाश करें और वहाँ से निकाल के सीधा यहाँ पे लगा दें। तो इसको मैं पहले चेंज कर लेता हूँ। चेंज करने के बाद बाहर जाके मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ जी। माशाल्लाह जी, हमने रेजिस्टेंस जो है वो चेंज कर दिया। अब इसकी जो वैल्यू है मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये देखें जी 353।
मतलब कि 350 से लेके 400 तक इसकी रीडिंग दिखानी चाहिए। अब इसके प्लग वगैरह सारी चीज़ें ओपन कर लेता हूँ। प्लग भी शॉर्ट हो जाएँ तो फिर भी ये मसला आता है, वो मैं आपको सारी चीज़ें आगे चल के पूरा डिटेल से समझाऊंगा कि कंप्यूटर ख़राब होने की वजह क्या होती है जी। कंप्यूटर रिपेयर हो गया, इसको लगाने से पहले बैटरी की वायर भी आपने निकाल के रखनी है, और जिसकी वजह से हमारा कंप्यूटर ख़राब हुआ है वो चीज़ें आपने देखनी है। सबसे मेन चीज़ है कोयल ख़राब होने की वजह से, शॉर्ट होने की वजह से आपका कंप्यूटर में यही मसला आएगा, गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, स्टार्ट होके बंद होगी, और ये वाला कोयलों का आपका कोड सेट होगा। सेकंड में आपने चेक करने हैं इसके ग्रिप, ठीक है। एक इग्निशन की है, एक ग्राउंड है, दो इसके कंप्यूटर में एक सिग्नल जा रहा है, एक ट्रिगर की है, एक IGT की है, एक IGF की है। IGF मीन्स फीडबैक, और जो IGT की है वो ट्रिगर की है, ठीक है। ये तारें भी आपने एक एक ग्रिप की सारी चेक कर लेनी है, कोई शॉर्ट तो नहीं हो रही जिसकी वजह से कंप्यूटर ख़राब होता है। और तीसरे नंबर पे ये देखें, प्लग भी इसका शॉर्ट है, ये आपको कंडीशन नज़र आ रही है इसकी, ये देखें 4 प्लग हैं, 2 शॉर्ट हैं और 2 कुछ बेहतर है, ठीक है। ये 3 चीज़ों की वजह से आपके कंप्यूटर में मसला आ सकता है। तो हमने अब क्या करना है जी, इसकी चारों कोयलें चेंज करेंगे। ये देखें कोयलें 2 इसकी फूली हैं थोड़ी, और यहाँ से भी ये रेड है, ये देखें, ये आपको नज़र आ रही है। इसकी कंडीशन देख लें और इसकी देख लें। कोयलें भी चेंज करते हैं, प्लग भी चेंज करते हैं, और ये हमने चेक कर लिया। इसको लगाते हैं, लगाने के बाद कंप्यूटर को फिक्स करते हैं, फिर गाड़ी स्टार्ट करते हैं और देखते हैं जी हमारा मसला क्लियर होता है कि नहीं। ले जी, प्लग हम लगाते हैं नए वाले। नए लगाने के बाद इसको टाइट करते हैं, टाइट करके फिर इसकी इग्निशन कोयल जो 1-2 है शॉर्ट, उसको हम तब्दील करते हैं। सबसे पहले इसको अच्छे तरीके से टाइट कर लेते हैं, ज़्यादा भी टाइट करेंगे तो प्लग अक्सर टूट जाते हैं, तो ये भी चीज़ आपको देखनी पड़ेगी, ठीक है। तो प्लग भी आपने आराम से अंदर रखना है ताकि उसकी जो ऊपर वाली टिप होती है वो फेंकते वक्त बेंड ना हो जाए, ठीक है। प्लग टाइट करते हैं। अच्छा जी, प्लग हमने सारे लगा दिए हैं, कोयलें वगैरह लगा दी हैं। अब इसका जो कंप्यूटर है उसको हम ग्रिप लगाते हैं। ग्रिप लगा के फिक्स करके फिर अंदर जाके मैं आपको दिखाता हूँ जी गाड़ी हमारी स्टार्ट होती है कि नहीं, ठीक है। तो ये कनेक्टर लगाते वक्त भी आपने इसको अच्छे तरीके से बिठाना है ताकि इसके जो लॉक हैं वो सही तरीके से प्रेस हो जाए। अगर ये लॉक भी सही प्रेस नहीं होंगे तो फिर भी गाड़ी के अंदर काफ़ी मसले मसाइल आते हैं, क्योंकि वायरिंग लूज़ हो जाती है जब तक सही प्रॉपर बैठे ना। बैटरी की वायर लगा लेते हैं। अब अंदर चलते हैं और जाके मैं आपको दिखाता हूँ जी। अच्छा जी, गाड़ी को करते हैं अब स्टार्ट। ये नहीं माशाल्लाह, पहले सेल्फ पे गाड़ी स्टार्ट, ठीक है। ये बंद की, ये दोबारा स्टार्ट की, और कोई मिसिंग नहीं है, कोई स्टार्टिंग लंबी नहीं है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी पहले सेल्फ पे गाड़ी स्टार्ट हो गई है, सिर्फ एक छोटी सी रेजिस्टेंस डालने से। तो कंप्यूटर काफ़ी महंगा है, एक्सपेंसिव है काफ़ी, ठीक है। तो कोयलें भी हमने एक ही कोयल चेंज की है जो ज़्यादा शॉर्ट थी, और सिर्फ प्लग चेंज किए हैं। अब मैं आपको इसका DTC भी चेक करवा देता हूँ, ठीक है जी। DTC भी चेक करना ज़रूरी है कि क्लियर होता है कि नहीं। अभी देखें गाड़ी स्टार्ट है, थोड़ी इंजन उसका ठंडा है, RPM थोड़ा हाई है। थोड़े टाइम के बाद ये अपनी ओरिजिनल जगह पे आ जाएगा। रीड फॉल कोड, ठीक है जी। बैटरी की वायर उतारी थी, DTC इसके ऑटोमेटिकली क्लियर हो गए हैं। यहाँ से गाड़ी स्टार्ट है, बंद करता हूँ, ले जी, ठीक है जी। तो वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कर दें, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।